अभी देख कैसे जानवरों की तरह घूर रहा है। बहन, लगता है उसने कभी सुंदर लड़की नहीं देखी होगी। मैम आपका ऑर्डर। ओए बहन, लगता है मैं गाड़ी में चाबी लगी छोड़ी, जल्दी चल। अबे तू पागल है क्या? मिल गई चाबी। ओए इसकी तो चल। एक दो फ्राइज तक तो समझ आता है, बिल्कुल ही भिखारी है क्या? ओ मैडम, ये मैंने ऑर्डर किए थे। ये हमने ऑर्डर किए थे। निकलो यहाँ से।